लास्ट तक देखो दोस्तों, फुल कॉमेडी, मजा आ जाएगा। देखो बिल देख के फट गया भाई का। अरे यार बिल आ गया है, क्या करे इसका? सब कॉन्ट्री करे। मेरा हाँ, बॉयफ्रेंड होता ना तो सारा बिल वही पे करता। बिल तो हमेशा मैन से पे करते हैं ना। केस खा गया। करेक्ट। तो हम में से कौन है मैन? ये है ए भाई, बिल देने के डर से लड़की बन गया। शिट यार, मुझे तो कोई भी मैन नहीं है। तो एक काम करते हैं, सब कॉन्ट्री करते हैं, है ना? ओ भाई, ओ सही में क्या बोले।